नमस्कार दोस्तों, नेचुर मेडिसिन इंडिया में आपका स्वागत है। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मेरा सपोर्ट करें। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक नई आयुर्वेदिक औषधि वासा वलेह के बारे में। वासा वलेह क्या है, इसमें किन किन इंग्रेडिएंटों का यूज किया जाता है, यह किन किन बीमारियों में काम आती है, इसे कौन कौन ले सकता है, कौन कौन नहीं ले सकता, इन सब के बारे में मैं आपको विस्तार से बताता हूं। वासा एक आयुर्वेदिक औषधीय पौधा होता है जिसका इस्तेमाल करके वासा वलेह बनाया जाता है। वासा वलेह में जो भी औषधियां हैं सारी की सारी आयुर्वेदिक हैं, यानी कि प्राकृतिक हैं। इसमें कहीं भी एलोपैथिक औषधि को सम्मिलित नहीं किया जा सकता। अवलेह इसलिए नाम दिया है क्योंकि इसे चाट कर खाया जा सकता है। वासावले के फायदे मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। वासावले अस्थमा यानी कि ब्रोंकियल अस्थमा, दमा जिसे हम कहते हैं, उसमें यह बहुत ही अच्छा उपयोगी सिद्ध हुआ है। यह जो श्वसन मार्ग में विकार आ जाते हैं उसके लिए यह बहुत ही उपयोगी दवा है। जो दमा की समस्या है, एक तरह से वो प्रदूषण के कारण सबसे ज्यादा फैलती है। यह जो श्वसन नलिकाओं को अवरुद्ध कर देती है, जिससे कि आदमी को श्वसन लेने में परेशानी आती है। खांसी में तो यह बहुत ही अच्छा एक कफ निकालने वाला एक तरह से यह अमृत बाण औषधि है। इसका उपयोग खांसी, सूखी खांसी, कफ वाली खांसी, दमा खांसी, सब तरह से क्षय खांसी यानी कि टीबी वालों को जो खांसी होती है उसके लिए यह फायदेमंद है। कुकर खांसी और काली खांसी को भी यह दूर करने में बहुत ही उत्तम है। टीबी रोग में भी यह बहुत अति उत्तम औषधि है। यह सांस लेने में कठिनाई, अधिक मात्रा में खांसी इत्यादि में यह बहुत ही अच्छी उपयोगी दवा सिद्ध हुई है। श्वसन पथ यानी कि श्वसन मार्ग में जो सूजन आ जाती है, जैसे ब्रोंकाइटिस बोलते हैं, यानी कि वायरस, बैक्टीरिया इत्यादि के संक्रमण से, धूल इत्यादि के संक्रमण से सांस लेने में जो परेशानी आती है, जिससे फेफड़े तथा श्वास नलिकाओं में सूजन आ जाती है, इससे व्यक्ति की ऑक्सीजन लेने की क्षमता कम हो जाती है, सांस फूलती है, इत्यादि रोगों के लिए वासावलेह एक बहुत ही अच्छी औषधि है। वासावलेह एक तरह से यह चटनी के रूप में यह दवा आती है। इसको हम चाट का इसे हम उपयोग में ले सकते हैं। वासावलेह के अन्य फायदे अभी मैं आपको बता रहा हूं। वासावलेह खांसी, दमा, श्वसन शोथ, रक्त पित्त, राज्य क्षमा यानी टीबी, रक्त प्रदर, बवासीर, पेट दर्द, रक्तस्राव, बुखार इत्यादि के लिए उपयोगी सिद्ध हुआ है। यह श्वसन नलिकाओं को फैलाता है, जिसके कारण श्वास संबंधी समस्या में फायदा मिलता है। यह एक रोगाणुरोधी के रूप में भी कार्य करता है, जो माइक्रोबियल विकास की संभावना को कम करता है। यह सर्दी, खांसी, काली खांसी, पुरानी ब्रोंकाइटिस और अस्थमा में उपयोगी सिद्ध हुआ है। वासा के पत्तों का काढ़ा गले में जलन पर शांत प्रभाव डालता है, गले की खराश को नष्ट करता है। यह साइनाइटिस, एलर्जिक, सीओपीडी के उपचार में भी फायदेमंद है। पेट के दर्द को भी दूर करता है। हृदय का दर्द, छाती के दर्द में भी लाभदायक है। रक्त पित्त को भी यह दूर करता है, जैसे नाक से नक्सीर आना, अल्सरेटिव कोलाइटिस, मेनोरेजिया इत्यादि में भी यह प्रभावित करता है। वासावलेह के घटक द्रव्य यानी कि इंग्रेडिएंट्स अब इसमें क्या क्या हैं। इसमें वासा के पत्तों का रस, चीनी, घी, पीपली चूर्ण, शहद इत्यादि को मिलाकर इसे तैयार किया जाता है। इसे एक डिब्बे में अवले यानी चटनी के रूप में भर दिया जाता है। इसे गर्म पानी से या दूध के साथ लिया जाता है। खाना खाने के बाद गुनगुने पानी से आधा से 1 चम्मच इसे चाटें या निगल जाएं। बच्चों के लिए 1.5 ग्राम शहद दूध के साथ 3 से 4 बार इसका उपयोग कर सकते हैं। वासावलेह का सेवन 4 से 5 महीने के भीतर करना अच्छा होता है।
वाशावलय कफ और पित्त दोष को संतुलित करता है। वाशावलय के नुकसान भी अब मैं आपको बता देता हूं। इसका वैसे तो कोई नुकसान नहीं है, लेकिन फिर भी इसे ज्यादा मात्रा में लेना एक तरह से परेशानी असुविधा कर सकता है। मधुमेह के रोगियों को इसे लेने से पहले डॉक्टर से पूछना चाहिए। वाशावलय में घी, चीनी, मधु, वाशा, पिपली इत्यादि होता है। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, इसे आप नजदीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं, ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर कर घर बैठे मंगवा सकते हैं। यह डाबर, वैद्यनाथ इत्यादि कंपनियां इसे बनाती हैं। आपको जो अच्छी लगे आप उस कंपनी का इसे ले सकते हैं। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।